कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को माताएं अपनी संतान की लंबी आयु और उज्जवल भविष्य के लिए व्रत रखती हैं। इस दिन विधिवत अहोई माता की पूजा करती हैं। अगर आप इस साल व्रत रख रही हैं तो पूजा के साथ साथ इस व्रत कथा का पाठ अवश्य करें। प्राचीन काल में एक साहूकार था जिसके 7 बेटे और 7 बहुएं थीं। इस साहूकार की एक बेटी भी थी जो दिवाली में ससुराल से मायके आई थी। दीपावली पर घर को लीपने के लिए 7 बहुएं मिट्टी लाने जंगल में गईं तो ननद भी उनके साथ चली गई। साहूकार की बेटी जहां मिट्टी खोद रही थी उस स्थान पर स्याहू अपने 7 बेटों के साथ रहती थी। मिट्टी खोदते हुए गलती से साहूकार की बेटी की खुरपी के चोट से स्याहू का एक बच्चा मर गया। इस पर क्रोधित होकर स्याहू बोली, मैं तुम्हारी कोख बांधूंगी। स्याहू के वचन सुनकर साहूकार की बेटी अपने 7 भाभियों से एक एक करके विनती करती है कि वह उसके बदले अपनी कोख बंधवा ले। सबसे छोटी भाभी ननद के बदले अपनी कोख बंधवाने के लिए तैयार हो जाती है। इसके बाद छोटी भाभी के जो भी बच्चे होते हैं वे 7 दिन बाद मर जाते हैं। 7 पुत्रों की इस प्रकार मृत्यु होने के बाद उसने पंडित को बुलवाकर इसका कारण पूछा। पंडित ने सुरही गाय की सेवा करने की सलाह दी। छोटी भाभी सुरही गाय की खूब सेवा करती है। सुरही सेवा से प्रसन्न होती है और उसे स्याहू के पास ले जाती है। रास्ते में थक जाने पर दोनों आराम करने लगते हैं। अचानक साहूकार की छोटी बहू की नज़र एक ओर जाती है। वह देखती है कि एक सांप गरुड़ के बच्चे को डसने जा रहा है। वह सांप को मार देती है। इतने में गरुड़ वहां आ जाती है और खून बिखरा हुआ देखकर उसे लगता है कि छोटी बहू ने उसके बच्चे को मार दिया है। इस पर वह छोटी बहू को चोंच मारना शुरू कर देती है। छोटी बहू इस पर कहती है कि उसने तो उसके बच्चे की जान बचाई है। गरुड़ इस पर खुश हो जाती है और सुरही सहित उन्हें स्याहू के पास पहुंचा देती है। वहां स्याहू छोटी बहू की सेवा से प्रसन्न होकर उसे 7 पुत्र और 7 बहू होने का आशीर्वाद देती है। स्याहू के आशीर्वाद से छोटी बहू का घर पुत्र और पुत्र वधुओं से हरा भरा हो जाता है। इस कथा के बाद इस मंत्र का उच्चारण करें। ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः। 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 ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः।
ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः। ॐ पार्वती प्रियनन्दनाय नमः।